हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.2 क्वेश्चन नंबर 7, दैट इज डेरिवेटिव ऑफ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन. सो स्टार्ट करते हैं विद अवर फर्स्ट पार्ट, दैट इज वाई इक्वल्स टू कॉट इनवर्स कॉट ई टू दी पावर एक्स स्क्वायर. नाउ एज यू नो स्टूडेंट्स दैट कॉट इनवर्स कॉट एक्स इट इज इक्वल्स टू एक्स. सो दिस वी कैन राइट एज कॉट इनवर्स कॉट एक्स इट इज एक्स. So cot inverse cot the e raised to the power x square means e to the power x square. You can write here this property. Now differentiating on both the sides, so now you have to use your chain rule. E to the power x ka derivative e to the power x. So e to the power x square ka derivative e to the power x square d by dx of x square. So final answer is e to the power x square into 2x. Now come to second question. It is y equals to cosec inverse 1 upon cos 5 to the power x. Again, which property we have to use? Cosec inverse x we will change into sine inverse. कॉसेक को हम चेंज करेंगे साइन में एंड यू नो दैट कॉसेक इनवर्स एक्स इट कैन बी रिटन एज साइन इनवर्स 1 बाय एक्स. सो यूज हियर दिस प्रॉपर्टी एंड यूजिंग दिस प्रॉपर्टी वी कैन राइट कॉसेक को लिखेंगे साइन इनवर्स 1 अपॉन एक्स. तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा कॉस 5 टू द पावर एक्स. नाउ द स्टूडेंट्स द प्रॉब्लम इज that with sin inverse we are getting here cos. Actual में अगर हमें property use करनी है तो sin के साथ sin आना चाहिए. Sin inverse sin x को we can write x. But here sin के साथ cos आ रहा है. So इस cos को हमें sin की form में लिखना पड़ेगा. How to write cos theta? This we can write as sin pi by 2 minus theta. So we can write here y equals to sine inverse sine cos theta. Cos theta को क्या लिखेंगे? Sine pi by 2 minus theta. So ये लिख देंगे हम pi by 2 minus 5 to the power x using this property. Now use this one sine inverse sine x it is x. So therefore what we can write here? पाई बाय टू माइनस फाइव टू दी पावर एक्स. ये सिंप्लीफाइड फॉर्म में हो चुका है. नाउ डिफरेंशिएटिंग ऑन बोथ द साइड्स. सो डी बाय डी एक्स ऑफ पाई बाय टू डी बाय डी एक्स ऑफ फाइव टू दी पावर एक्स. नाउ स्टूडेंट्स पाई बाय टू इज कॉन्स्टेंट सो इट्स डेरिवेटिव विल बी जीरो एंड डेरिवेटिव ऑफ फाइव टू दी पावर एक्स ए टू दी पावर एक्स का डेरिवेटिव a to the power x log a. So ये हो जाएगा 5 to the power x log 5. So what is final answer? dy by dx is minus 5 to the power x log 5. Now let's come to third part. Third part लेंगे अभी and the third part is y equals to cos inverse in root 1 plus cos x upon 2. Now the formula. See which trigonometric formula we can use here. So 1 plus cos x. The formula of 1 plus cos x is 2 cos square x by 2. All the formulas you will get in my previous video. So you can refer that. And I advised you in the previous video also and this video also students. First, by heart all the formulae, then only attempt these questions. So, 1 plus cos x ko humne likh diya 2 cos square x by 2. Ye 2 se 2 cancel. Now, cos square x by 2 root mein hai. So, ye ho jayega cos x by 2. Now, which property we can use? Cos inverse cos x, it is x. So, using this property, we can write here x by 2. So y equals to x by 2. So differentiating on both the sides.
एक्स बाय टू का डेरिवेटिव 1/2 कॉन्स्टेंट बाहर आ जाएगा. एंड व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ एक्स, एक्स का डेरिवेटिव एक्स की रेस्पेक्ट में इट इज 1. सो फाइनल आंसर इज 1/2. नाउ लेट्स कम टू क्वेश्चन नंबर 4th पार्ट ऑफ 7th क्वेश्चन. y equals to cos inverse 1 minus cos of x square upon 2. सो स्टूडेंट्स, जैसे हमने यहां पर यूज किया था फॉर्मूला 1 plus cos x का, सिमिलरली ट्रिग्नोमेट्री में 1 minus cos x का फॉर्मूला, सॉरी 1 minus cos x का फॉर्मूला होता है 2 sin square x by 2. प्लस में cos आता है, माइनस में sin. सो वी कैन राइट हियर cos inverse 1 minus cos x है तो 2 sin square x by 2. एंड 1 minus cos x square के प्लेस पर वी विल राइट 2 sin square. यहां पर एंगल है x square तो इसका हाफ. यहां पर एंगल x था, यहां पर x by 2. यहां पर एंगल x square है तो उसका हाफ x square upon 2 एंड होल डिवाइडेड by 2. ये 2 से ये 2 कैंसिल. अब ये sin square x square by 2 जब रूट के बाहर आएगा तो वी कैन राइट इट एज sin x square by 2. अभी हमने इस टाइप का क्वेश्चन किया था, cos inverse के साथ हमें cos चाहिए, बट यहाँ पर cos inverse के साथ हमें क्या मिलता है, sin. सो हम क्या करेंगे, यहाँ पर साइन को वी हैव टू चेंज इनटू कॉस. कैसे चेंज करेंगे, साइन थीटा वी कैन राइट एज कॉस 90 माइनस थीटा. ओके, सो यहां पर हम लिख देंगे कॉस इनवर्स कॉस 90 पाई बाय 2 माइनस थीटा मींस एक्स स्क्वायर बाय 2. नाउ इन दिस स्टेप विच प्रॉपर्टी वी कैन यूज, नाउ कॉस इनवर्स कॉस एक्स या cos inverse cos theta is theta. So we can write here cos inverse cos of this, we can write pi by 2 minus x square by 2. Now differentiating on both the sides, so d by dx of pi by 2, d by dx of x square by 2. Now children, derivative of pi by 2, it is 0. 1 by 2 constant derivative ke bahar aa jayega and d by dx of x square. And what is derivative of x square? It is 2x. 2 cancel. Therefore, dy by dx, it is minus x. So, ye tha fourth part. Now, let's start fifth one. Now, children, fifth part is y equals to tan inverse 1 minus tan x by 2 upon 1 plus tan x by 2. Formula yaad hai trigonometry ke, koi problem nahi aayegi. Questions bahut hi fast hote jayenge. Now, in this question, which formula we can use? 1 minus tan x upon 1 plus tan x. The formula is tan pi by 4 minus x. So what we can write here in place of this bracket, we can write tan pi by 4 minus x by 2 using this formula. Now in this step, tan inverse tan x, it is x, ye property hai. So we can write here pi by 4 minus x by 2. Now differentiating with respect to x. So d by dx of y equals to d by dx of pi by 4 d by dx of x by 2. So dy by dx, pi by 4 ka derivative 0, 1 by 2 constant hai bahar aa jayega aur ye ho jayega d by dx of x. So minus half into 1, answer is minus half. Now come to sixth one, and the sixth part is cosec inverse 1 upon 4 cos cube 2x 3 cos 2x.
Now you can see here that the question y is given as cosec inverse और हमें किसमें चेंज करना है साइन में. सो प्रॉपर्टी कौन सी यूज करेंगे cosec inverse x को वी कैन राइट साइन इनवर्स 1 बाय एक्स या cosec inverse 1 बाय एक्स को वी कैन राइट साइन इनवर्स x. मतलब जो भी यहां लिखा है इसका रेसिप्रोकल. तो जब मैं cosec के प्लेस पर साइन इनवर्स लिखूंगी तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा 4 cos क्यूब 2x 3 cos 2x. नाउ स्टूडेंट दिस इज द फॉर्मूला ऑफ cos 3x का फॉर्मूला. इट इज 4 cos क्यूब x माइनस 3 cos x. 4 cos क्यूब x माइनस 3 cos x. x है तो यहां पर कितना आता है 3x, उसका 3 टाइम्स. तो ध्यान से देखो 4 cos क्यूब 2x माइनस 3 cos 2x. तो इधर क्या आना चाहिए cos 3x, cos 3x ना, तो x के प्लेस पर क्या आ जाएगा 2x. मतलब दिस वी कैन राइट एज साइन इनवर्स cos 6x. अगेन द सेम प्रॉब्लम विद साइन वी आर गेटिंग cos. साइन इनवर्स के साथ हमें cos मिल रहा है तो इस cos को हमें साइन में चेंज करना होगा. और कैसे चेंज करेंगे cos थीटा को वी कैन राइट एज साइन 90 माइनस थीटा. सो ये हम लिख देंगे पाई बाय 2 माइनस 6x. नाउ विच प्रॉपर्टी वी शुड यूज हियर साइन इनवर्स साइन x इट इज इक्वल्स टू x. सो वी कैन राइट हियर पाई बाय 2 माइनस 6x. नाउ डिफरेंशिएटिंग ऑन बोथ द साइड्स पाई बाय 2 का डेरिवेटिव एंड देन d बाय dx ऑफ 6x का डेरिवेटिव. पाई बाय 2 का डेरिवेटिव 0 एंड माइनस 6 बाहर x का डेरिवेटिव 1. सो फाइनल आंसर इज माइनस 6. सेवन पार्ट y इक्वल्स टू tan इनवर्स 1 प्लस cos x बाय 3 अपॉन sin x बाय 3. स्टूडेंट सब कुछ यहां पर खेल है फॉर्मूले का. फॉर्मूले पुट करो और तमाशा देखो, मतलब सॉल्यूशन निकालो. सो स्टार्ट करते हैं. 1 प्लस cos 2x का फॉर्मूला होता है 2 cos स्क्वायर x. तो मुझे बताओ यहाँ पर क्या फॉर्मूला रखना चाहिए. जो भी यहाँ पर एंगल है 2x है तो यहाँ पर उसका हाफ आता है. तो मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा 2 cos स्क्वायर x बाय 3 का हाफ कितना x बाय 6. सिमिलरली sin 2x का फॉर्मूला होता है 2 sin x cos x. तो यहाँ लिख देंगे 2 sin x बाय 6, x बाय 3 का हाफ cos x बाय 6. ये 2 से 2 कैंसिल, 1 cos से 1 cos कैंसिल, तो ये आ गया tan इनवर्स 10 सॉरी 10 नहीं tan इनवर्स cot x बाय 6, क्योंकि cos अपॉन sin दैट इज cot. नाउ द प्रॉब्लम इज कि cot नहीं चाहिए और cot को हमें tan में चेंज करना है. तो cot थीटा को वी कैन राइट tan pi बाय 2 माइनस थीटा. सो राइट हियर द सेम थिंग, cot को लिख दो tan pi बाय 2 माइनस x बाय 6. दिस इज y. नाउ tan इनवर्स tan थीटा इट इज थीटा. सो ये y हो जाएगा pi बाय 2 माइनस x बाय 6 यूजिंग दिस प्रॉपर्टी. नाउ डिफरेंशिएटिंग ऑन बोथ द साइड्स, तो इधर हो जाएगा d बाय dx ऑफ y, d by dx of pi by 2, d by dx of x by 6. अब pi by 2 is constant, so derivative is 0. And x by 6 में क्या होगा? ये 1 by 6 तो बाहर आ जाएगा और x का derivative 1 होता है. So final answer is minus 1 upon 6. Now we will start question number 7th. 8th पार्ट y इक्वल्स टू cot इनवर्स सिमिलर है काफी sin 3x अपॉन 1 प्लस cos 3x. नाउ यूज हियर द फॉर्मूला sin 3x. sin 3x को अभी मैंने बताया था. sin 2x का फॉर्मूला क्या होता है? sin 2x का फॉर्मूला होता है 2 sin x cos x.
तो साइन 3x का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 2 साइन 3x बाय 2 कॉस 3x बाय 2। यहां पर अगर हम साइन 3x और कॉस 3x का वो फॉर्मूला 3 साइन x माइनस 4 साइन क्यूब x यूज करेंगे, सिंप्लीफाई होकर हमें कुछ नहीं मिलेगा, तो यहां पर हम ये फॉर्म यूज करेंगे। सो 2 साइन 3x बाय 2 कॉस 3x बाय 2 एंड 1 प्लस कॉस 2x का फॉर्मूला भी अभी लिखा था 2 कॉस स्क्वायर x, तो ये हो जाएगा 2 कॉस स्क्वायर 3x बाय 2। ये 2 से 2 कैंसिल, 1 कॉस से 1 कॉस कैंसिल, सो दिस विल बी कॉट इनवर्स कॉट कॉट नहीं साइन अपॉन साइन अपॉन कॉस इज टेन 3x बाय 2। अब ये टेन को कॉट में चेंज करना पड़ेगा, तो कैसे, पाई बाय 2 माइनस थीटा, सो दिस वी कैन राइट टेन 3x बाय 2 है ना, इसको हम क्या लिखेंगे, कॉट पाई बाय 2 माइनस 3x बाय 2। नाउ नेक्स्ट प्रॉपर्टी कॉट इनवर्स कॉट x, इट इज x, सो यूज हियर दिस प्रॉपर्टी, सो ये हो जाएगा पाई बाय 2 माइनस 3x बाय 2। वाई हो गया सिंप्लीफाइड फॉर्म में, नाउ डिफरेंशिएटिंग विद रेस्पेक्ट टू x। स्टूडेंट्स याद रखना है मोस्टली इनवर्स वाले में फर्स्ट सिंप्लीफाई द क्वेश्चन एंड देन डिफरेंशिएट। सो dy बाय dx क्या हो जाएगा, पाई बाय 2 तो कांस्टेंट है, डेरिवेटिव जीरो, और एक क्वेश्चन जो मैंने अब तक नहीं बताया शॉर्टकट, दैट इज अगर ax है, डेरिवेटिव ऑफ ax इट इज a, डेरिवेटिव ऑफ ax प्लस b इट इज a, क्योंकि b कांस्टेंट है जीरो आ जाएगा, x का डेरिवेटिव वन होता है, इट मींस सिंपली क्या आता है, कोफिशियंट ऑफ x। सो कैन यू टेल मी हियर डायरेक्टली व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ 3x बाय 2, यस वी कैन राइट हियर सिंपली 3 बाय 2, क्योंकि x का डेरिवेटिव 1 हो जाएगा, सो आंसर इज माइनस 3 बाय 2। नाउ लेट्स कम टू नाइन्थ पार्ट, नाइन्थ वन इज y इक्वल्स टू 10 इनवर्स cos 7x अपॉन 1 प्लस साइन 7x। सो यहां पर अब हम फॉर्मूला लगाएंगे cos, ये देखो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप है, अब तक नहीं हुआ है हमारा, cos 2x का फॉर्मूला cos स्क्वायर x माइनस साइन स्क्वायर x, तो cos 7x का फॉर्मूला क्या पुट कर सकते हैं हम यहां पर, cos स्क्वायर 7x बाय 2, 2x का हाफ x, सो 7x का हाफ 7x बाय 2, एंड 1 प्लस साइन 2x का फॉर्मूला cos x प्लस साइन x होल ब्रैकेट स्क्वायर, सो cos 7x बाय 2 साइन 7x बाय 2 होल ब्रैकेट स्क्वायर। नाउ we will use in the numerator formula a square minus b square, a plus b, a minus b, so we can write cos 7x by 2 plus sin 7x by 2, and denominator mein cos 7x by 2 minus sin 7x by 2, denominator write as it is, denominator जैसा है वैसा ही put कर देंगे, so ये हो गया cancel, now what is left, so this we can write as tan inverse, numerator में है cos 7x by 2 minus sin 7x by 2, denominator में cos 7x by 2 plus sin 7x by 2। अभी तक सिंप्लीफाइड फॉर्म में हम नहीं पहुंच पाए, तो जब भी हमें ये फॉर्म मिलेगी स्टूडेंट्स, तो हमें क्या करना है, डिवाइड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय कॉस 7x बाय 2, कॉस से डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर एज वेल एज डिनोमिनेटर, जैसा न्यूमरेटर में किया सिमिलरली हम डिनोमिनेटर में भी कर देंगे, ओके। अब डिवाइड करने के बाद क्या मिलेगा हमें, ये कैंसिल, वन
ये कैंसिल वन. सो हम क्या लिख सकते हैं यहां पर, दिस वी कैन राइट एज वन माइनस साइन अपॉन कॉस टेन. सो वन माइनस टेन सेवन एक्स बाय टू अपॉन वन प्लस टेन सेवन एक्स बाय टू. अब ये फॉर्मूला किसका है स्टूडेंट्स, दिस वी कैन राइट एज टेन पाई बाय फोर माइनस सेवन एक्स बाय टू, बिकॉज टेन पाई बाय फोर माइनस एक्स इज वन माइनस टेन एक्स अपॉन वन प्लस टेन एक्स. तो ये पुट कर दिया. नाउ विच प्रॉपर्टी वी कैन यूज, टेन इनवर्स टेन एक्स इट इज एक्स, सो ये हो जाएगा सेवन एक्स बाय टू. नाउ डिफरेंशिएटिंग ऑन बोथ द साइड्स, अभी मैंने बताया डेरिवेटिव ऑफ ए एक्स क्या होता है, डेरिवेटिव ऑफ ए एक्स इट इज ए, तो जीरो हो जाएगा सेवन बाय टू. सो आंसर इज माइनस सेवन बाय टू. अब हम स्टार्ट करते हैं टेंथ वन. नाउ टेंथ पार्ट इज y इक्वल्स टू टेन इनवर्स वन प्लस कॉस एक्स अपॉन वन माइनस कॉस एक्स. सो वन प्लस कॉस एक्स का फॉर्मूला इट इज टू कॉस स्क्वायर एक्स बाय टू, वन माइनस कॉस एक्स का टू साइन स्क्वायर एक्स बाय टू, ये टू से ये टू कैंसिल, सो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर एक्स बाय टू. स्क्वायर रूट से बाहर निकलकर ये हो जाएगा कॉट एक्स बाय टू. अब टेन इनवर्स के साथ कॉट आता है तो कॉट को हमें चेंज करना पड़ेगा किसमें, टेन में, पाई बाय टू माइनस थीटा. सो दिस वी कैन राइट एज टेन पाई बाय टू माइनस एक्स बाय टू. सो इसे अब हम क्या लिख सकते हैं, प्रॉपर्टी यूज करेंगे टेन इनवर्स टेन एक्स, सो इट इज एक्स, तो ये हो जाएगा पाई बाय टू माइनस एक्स बाय टू. नाउ डिफरेंशिएटिंग ऑन बोथ द साइड्स, सो डी वाई बाय डी एक्स इक्वल्स टू डी बाय डी एक्स ऑफ पाई बाय टू डी बाय डी एक्स ऑफ एक्स बाय टू. पाई बाय टू इज कॉन्स्टेंट, इट्स डेरिवेटिव विल बी जीरो, एक्स बाय टू का डेरिवेटिव वन अपॉन टू. सो फाइनल आंसर इज माइनस वन अपॉन टू. नाउ द लास्ट, सॉरी नॉट लास्ट, इलेवेंथ पार्ट, सेकेंड लास्ट पार्ट, इलेवेंथ वन इज y इक्वल्स टू टेन इनवर्स कॉसेक एक्स प्लस कॉट एक्स. सो स्टूडेंट्स कॉसेक एक्स वी कैन राइट एज वन अपॉन साइन एंड कॉट वी कैन राइट एज कॉस अपॉन साइन. सो दिस विल बी इक्वल्स टू वन प्लस कॉस एक्स अपॉन साइन एक्स. नाउ यूज द फॉर्मूला, इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी किया है, वन प्लस कॉस एक्स का फॉर्मूला इनफेक्ट बहुत बार किया है. तो टू कॉस स्क्वायर एक्स बाय टू, साइन एक्स का फॉर्मूला टू साइन एक्स बाय टू कॉस एक्स बाय टू. सो ये टू एंड टू कैंसिल, कॉस से एक कॉस कैंसिल. सो इसे हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, y इक्वल्स टू टेन इनवर्स कॉट x बाय टू. कितने स्टूडेंट्स में क्वेश्चंस में हम सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, टेन के साथ टेन आना चाहिए बट नहीं आ रहा है, यहाँ पर कॉट आ रहा है, तो कॉट को हम चेंज कर देंगे टेन में. नाउ टेन इनवर्स टेन एक्स की प्रॉपर्टी दैट इज x, सो ये हो गया y की वैल्यू. सो dy बाय dx क्या हो जाएगा, डेरिवेटिव ऑफ पाई बाय टू डेरिवेटिव ऑफ एक्स बाय टू. पाई बाय टू का डेरिवेटिव जीरो, एक्स बाय टू का डेरिवेटिव वन बाय टू. सो फाइनल आंसर इज माइनस वन अपॉन टू. नाउ द लास्ट पार्ट दैट इज ट्वेल्थ वन, वाई इक्वल्स टू कॉट इनवर्स वन प्लस साइन फोर एक्स बाय थ्री प्लस रूट वन माइनस साइन फोर एक्स बाय थ्री अपॉन रूट वन प्लस साइन फोर एक्स बाय थ्री माइनस. जितना खतरनाक क्वेश्चन दिख रहा है स्टूडेंट्स, इट इज नॉट दैट मच, इतना बड़ा इतना डरावना क्वेश्चन, लेकिन ये है नहीं,
क्या याद होना चाहिए? अगेन सिंपल फॉर्मूले. सो पुट हियर द फॉर्मूला ऑफ 1 प्लस साइन 2x. 1 प्लस साइन 2x का फॉर्मूला होता है cos x + sin x whole bracket square एंड 1 माइनस साइन 2x का फॉर्मूला cos x - sin x whole bracket square. सो पुट हियर दिस फॉर्मूले. 1 प्लस साइन 4x/3 है. जब यहां पर 2x है तो यहां पर हाफ एंगल, तो इधर क्या लिखेंगे? cos 4x/3 का हाफ कितना होगा? हाफ ऑफ 4x/3 कितना? 2x/3. तो हम क्या लिख देंगे? cos 2x/3 + sin 2x/3 whole bracket square. लेकिन ये रूट है, मैं यहीं पर बता रही हूं क्योंकि मैं वापस नहीं लिखूंगी इधर. सो इसका 1 प्लस साइन 4x/3 का फॉर्मूला cos 2x/3 + sin 2x/3 whole bracket square, बट इट इज इन रूट. तो जब ये रूट में रहेगा, यहां पर रूट रहेगा, तो ये सिंपल क्या हो जाएगा? cos x + sin x. ऐसे ही जब ये रूट में रहेगा तो इसे हम क्या लिखेंगे? cos x - sin x. तो बस मैं यही लिख रही हूं यहां पर. क्या लिखना चाहिए मुझे? cos इसका हाफ 2x/3 + sin 2x/3. इधर क्या लिखना चाहिए? cos 2x/3 - sin 2x/3. सिमिलरली इन द डिनोमिनेटर ऑल्सो cos 2x/3 + sin 2x/3 - cos 2x/3 - sin 2x/3. Now open these bracket, the sign will get change. cos 2x/3 + sin 2x/3 + sin है, so no tension, sign will not change. बट डिनोमिनेटर में देयर इज माइनस साइन, तो साइन विल गेट चेंज माइनस एंड दिस विल बिकम प्लस. सो दिस एंड दिस कैंसिल, ये और ये कैंसिल हो जाएगा. सो इधर क्या आएगा? y = cot inverse. cos 2x/3 + cos 2x/3 इसे हम लिख सकते हैं 2 cos 2x/3. डिनोमिनेटर में sin 2x/3 + sin 2x/3, दैट इज 2 sin 2x/3. सो ये हो गया cot inverse cot 2x/3 एंड विच इज 2x/3. प्रॉपर्टी cot inverse cot x. नाउ डिफरेंशिएट dy/dx, दैट इज 2/3. तो अभी हमने क्या देखा? ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में the main thing is that we have to simplify the function using trigonometric formulae and properties. इसीलिए जो मैंने last lecture में बोला था, वापिस से बोलती हूँ कि you have to first by heart all the properties and formulae. So students, thanks for watching my video till end. Keep watching and keep learning.